टायर लग चुका है, रियर टायर लग चुका है। एंड जो फ्रंट में है मैंने इसके नए शॉकर्स लगाए हैं। एंड जैसे कि आप देख सकते हैं बिल्कुल ब्रांड न्यू है और कितना अच्छा लग रहा है इसके साथ। एंड ये पेंट भी देख सकते हैं आप। कोन सेट मैंने प्रॉपर इसका नया लगाया है। इसमें रियर में मैंने न्यू सस्पेंशन यूज़ किया है इसका। तो गाइज़ ये है हमारा बॉटम ब्रैकेट जो मैंने नया लिया है। पहले इसमें बॉल बेरिंग वाला आता था, अब ये क्वाइट न्यू टेक्नोलॉजी है तो ये अच्छा है। ये है न्यू ग्रिप्स बिकॉज मैंने गियर शिफ्टर्स भी चेंज करे हैं एंड वो इस बार छोटे साइज़ के हैं। दिस इज़ रियर डीरेलर शिमारू का। ये है गियर लीवर्स जो हैंडल पे लगेंगे। ये है हमारा फ्रंट डीरेलर और ये है मेरी पुरानी ब्रेक्स। मैं ये यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि ये सही कंडीशन में है। ये है हमारी न्यू चेन क्योंकि पुरानी वाली की हालत आपने देखी थी। एंड व्हाट वी हैव इज़ ये हमारी केबल्स हैं गियर शिफ्ट करने वाली। दीज आर न्यू पेडल्स। तो आप गाइस देख सकते हैं सारा ही सामान मैंने ऑलमोस्ट न्यू लिया है। दिस इज़ ऑल्सो पेडलिंग सिस्टम इसका पूरा। एंड यहाँ पे मैंने फ्री व्हील लगा दिया है। पहले ये 6 स्पीड था, अब मैंने 7 स्पीड कर दिया है। एंड अभी इसकी जो है अलाइनमेंट की भी ज़रूरत है क्योंकि ये अभी भी थोड़ा सा लूज़ है, तो मैं इसकी अलाइनमेंट भी करवाऊँगा। और आप फ्रंट में देख रहे हैं ये कस्टम मेड हैंडल है इसका जो मैंने बनवाया है वेल्डर की हेल्प से। ये डायरेक्ट जो है फ्रंट फोक पे अटैच होता है। पहले एल शेप में था एंड अब बिल्कुल एग्जैक्ट ऐसा है। इससे इसकी सिटिंग पोजीशन भी बहुत अपराइट सी आती है एंड चलाने में भी इसको मज़ा आता है। गाइस आई होप आपको ये बिल्ड पसंद आ रहा होगा। इट्स अबाउट टू बी कंप्लीटेड। बस इसमें आप गेयर्स डाल रहे हैं, शिफ्टर डाल रहे हैं एंड ये नीचे का बॉटम ब्रैकेट। सो स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट एपिसोड एंड दैट विल बी द फाइनल एपिसोड ऑफ दिस बिल्ड।